واحنا منك نتعلم انت معلم واحنا منك نتعلم نسكت وانت موجود. جايز كيا آپ کو پتا ہے کہ ویلنٹائن ڈے ہے کیا؟ ویلنٹائن ڈے کی شروعات کس طرح ہوئی اور ویلنٹائن ڈے منایا کیوں جاتا ہے؟ یقیناً آپ کو نہیں پتا ہوگا. گائز ویلنٹائن ڈے کی شروعات بہت ڈارک اور بہت بری تھی, جو کہ بہت سے لوگوں کو نہیں پتا ہوگا, بہت سے نوجوانوں کو نہیں پتا ہوگا جو کہ سیلیبریٹ کر رہے ہیں اسے. گائز اس کی شروعات ہوتی ہے اینشنٹ روم سے. اس کی شروعات اینشنٹ روم سے ہوتی ہے کہ جہاں پر عورتوں کو کتوں کی طرح مارا جاتا تھا. گائز یہ گائز میں جھوٹ نہیں بول رہا, کچھ ریسرچ کر سکتے ہیں اس بارے میں. بری طرح عورتوں کو مارا جاتا تھا وہاں پر اینشنٹ روم میں. اور نہ صرف یہ کہ عورتوں کو مارا جاتا ہے, بلکہ کہ وہاں پر ایک فیسٹیول سیلیبریٹ ہوتا تھا اینشنٹ روم میں 13 February to 15 February, جس کو کہتے تھے لوپرسیلیا. لوپرسیلیا لوپرسیلیا گائز میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں, لوپرسیلیا نام پر ایک فیسٹیول سیلیبریٹ ہوتا تھا اینشنٹ روم میں 13 to 15 February کے درمیان. یہ لوپرسیلیا ہے کیا؟ ویل لوپرسیلیا وہ فیسٹیول تھا جو کہ اینشنٹ روم میں منایا جاتا تھا اپنی ایون اسپرٹ کو, جو ان کا عقیدہ تھا کہ اپنی یعنی کہ سول کو ایون اسپرٹ سے دور کرنے کے لیے لوپرسیلیا نامی فیسٹیول منایا جاتا تھا 13 to 15 February. جی گائز تو اس فیسٹیول میں ہوتا یہ تھا کہ گائز کہ ایک بکرے ایک گوٹ کی قربانی دی جاتی تھی, یا ایک ڈوگ یا کتے کی قربانی دی جاتی تھی. جی گائز اور اس سے بری بات گائز کہ قربانی دے کر وہ عورتوں کو کوڑے مارتے تھے. وہاں پر قربانی دینے کے بعد اس کے پیچھے عورتوں کو کوڑے مارتے تھے اینشنٹ روم والے. اور سنیے گائز, کوڑے مارتے تھے. اس کے بعد گائز کیا ہوتا تھا کہ نوئل لینس کی, جو کہ ایک بڑے ہسٹورین ہیں نامی گرامی, نہ صرف ہسٹورین بلکہ یونیورسٹی آف کلوراڈو کے پروفیسر ہیں. وہ کیا لکھتے ہیں, کیا کہتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ کوڑے مارنے کے لیے عورتیں اس فیسٹیول میں لائنوں سے کھڑی ہوتی تھیں. بھائی اب آپ کی باری ہے, لائنوں سے کھڑی ہوتی تھی اور ان کے دماغ میں کیا کہتے ہیں یہ بات برین واش کر دی گئی تھی, ان کے دماغ میں ڈال دی گئی تھی کہ یہ کوڑے مارنے ہمارے لیے اچھے ہیں. عورتوں کے وہاں کی عورتوں کے دماغ میں یہ بات ڈال دی گئی تھی کہ کوڑے مارنے ہمارے لیے اچھے ہیں. یعنی کہ اور میں آپ کو بات میں اردو میں تو نہیں کہنا چاہتا کہ یہ کوڑے جو پروفیسر لکھتے ہیں, پروفیسر لینس کی, کہ دس یہ کوڑے ہمارے لیے اچھے کیوں ہیں, یہ کوڑے کیا کہتے ہیں ہمیں فرٹائل کریں گے. اور اور کیا لکھتے ہیں پروفیسر, کیا کہتے ہیں فینسی آگے تھے رومن لڑکے کیا کرتے تھے وہاں پر ایک جار میں عورتوں کے نام لکھتے تھے, کیا کہتے ہیں, اور جب وہ جار کھلتا تھا کہ پیئرنگ بنتی تھی کہ جس کا اس کا نصیب کیا آپ نے اس کا نام لکھا تھا آپ کے پیئر اس کے ساتھ بنا, آپ نے اس کا نام لکھا تھا اور آپ کا پیئر اس کے ساتھ بنا, اور جس کا نصیب جس کے نام سے کھل گیا, اس طرح کمیٹی ٹائپ جیسے کمیٹی ڈالتے ہیں اس طرح یہ ہوتا رہا پورا سین. اور اگر وہ پیئر زیادہ دیر کرتا تھا تو وہ کافی لانگ یعنی کہ شاید یعنی کہ لانگ دیر تک بھی چل سکتا تھا وہ پیئر. یہ تک تو جنگل لڑکوں کی بات تھی. پھر گائز ہوتا کیا تھا, آگے کیا ہوا کہ امپرر کلوڈیا ٹو جو کہ روم کے اینشنٹ روم کے امپرر تھے, کنگ تھے, انہوں نے میریجز کو کر دیا بین. یعنی کہ ان کا ایک بیڈ ڈیسیجن تھا, اور اس ڈیسیجن کے پیچھے بات یہ تھی گائز کہ
उनका ये सोचना था या उनकी ज्योरी या उनके जो वजीरान है या उनकी अपनी सोच थी कि जो यंग लड़के होते हैं वो ज़्यादा अच्छे सोल्जर होते हैं बनिस्बत उनके जिनकी शादी हो जाती है, उनके मुताबिक शादी होने के बाद वो अपनी ट्रेनिंग के उनके मुताबिक एम्पायर के मुताबिक क्लॉडिया के होने के बाद जो सोल्जर है वो ज़्यादा अच्छी तरह फाइट नहीं कर सकते, उनका सारा ध्यान अपनी फैमिली की तरफ होता होगा, ये वो ये तो अलग गलत बात है, तो उनकी घटिया सोच थी। उनका एक अनपॉपुलर डिसीजन था ये जो उन्होंने दिया, और इस अनपॉपुलर डिसीजन की यानी कि डिसीजन को ना मानते हुए एक वैलेंटाइन एक या दो जो तीन भी कहते हैं जिनके तीनों के नाम वैलेंटाइन थे, ज़्यादातर लोग कहते हैं दो लोग जिनके नाम वैलेंटाइन थे, उन्होंने उस फैसले को ना मानते हुए शादी कर ली गाइस, शादी कीजिए गाइस, पॉइंट नोट कीजिएगा शादी की उन लोगों ने कि शादी की। ये खबर जब एम्परर तक पहुंची तो एम्परर ने उन दोनों नौजवान लड़कों जिनका नाम वैलेंटाइन था उनका क्या कहते हैं सर कलम कर दिया, उनको क्या कहते हैं मार दिया एम्परर ने। पॉइंट नोट करने वाली बात है कि शादी के लिए इसके बारे में आगे बात करेंगे, और हमारे आजकल के देसी स्कॉलर देसी फेमिनिस्ट देसी इसको इनके बारे में आगे बात करेंगे। तो गए कि उन्होंने शादी की और एम्परर ने क्या कहते हैं उनको मार दिया। फिर क्या होता है गए आगे, तो एक कैथोलिक चर्च के जो एक रिस्पेक्टेड पादरी थे उन्होंने क्या कहते हैं इनके जो इनके जो मारा गया था उसको एक मार्टिरडम का नाम दिया, यानी कि इनको शहीद किया गया है, उनके मुताबिक कि शादी एक अच्छा फैसला था और शादी करने से आप किसी को रोक नहीं सकते, एक हाथ शादी खुदा की तरफ से तोहफा है जो कि लोगों को बुराई से बचाता है उनका। तो इस तरह यानी कि वैलेंटाइन का किस्सा हुआ ख़त्म, वही वैलेंटाइन का किस्सा ये था सारा। गाइस पॉइंट नोट करने की बात ये है कि आजकल के जो वैलेंटाइन जिस तरह मनाया जाता है खुली आम बेहयाई है गाइस, और जैसी लिबरल शर्मीन आपी और गुलंटी या आ जाएंगे अभी कुछ दिनों बाद दिखेगा कि इनको इजाज़त दी जाए फिर ये इनको कुछ अलिफ का भी नहीं पता होगा इसकी स्टोरी के बिहाइंड क्या है, हुआ क्या था क्या हुआ था इनको पता ही नहीं होगा, आएंगे और मीडिया वाले भी इतने हमारे उल्लू के पट्टे हैं वो करेंगे इन दोनों को बिठाएंगे स्टोरी बिहाइंड वैलेंटाइन कि कितनी डार्क स्टोरी थी इसके पीछे। गाइस जो आपने कहा था कि बात नोट करने वाली है वो देखिए मैरिज कि इसके पीछे क्या थी कि एक शादी की बात थी कि एक जो अच्छा कहते हैं अमर है, और हमारे दूसरे लेवल भी आ जाएंगे दूसरे लेवल जी मना दिया जाए ये हक है क्या कहते हैं जी ये किसी का हक है कि प्यार से करने से किसी को रोक नहीं आ सकता, उन उल्लू के पट्टों को इसकी स्टोरी के बारे में घंटा भी नहीं पता होगा। गाइस जिस तरह ये मनाया जा रहा है ये खुलेआम बेहयाई हो रही है, बाहर मुल्कों में देखने क्या हो रहा है खासतौर पर हमारे जैसे मुल्कों में साउथ एशियन मुल्कों में पाकिस्तान में किस तरह इस सेलिब्रेट को मनाया जाता है, और जो लोग बोलते हैं ना कि कहते हैं मनाने की इजाज़त दी जाए उनसे मैं बोलता हूँ कि अगर अपनी फैमिली के साथ तुम जा रहे हो या मैं मुझे कोई देख रहे हैं कहते हैं बाहर वाले के लोग तो उनसे कहना चाहता हूँ कि अगर आप फैमिली के ऊपर जाएँ यानी कि जा रहे हो सड़क पर कोई लड़का आ जाए आपकी बहन को आके बोल दे कि क्या आप मेरी वैलेंटाइन मनना चाहेंगे या आई लव यू तो कितना बुरा लगेगा, या फिर आप अगर आप न्यूज़पेपर पढ़ते हैं तो पिछले साल का आपको न्यूज़ से पता होगा कि क्या हुआ था पाकिस्तान में यानी कैसे रिपोर्ट हुए थे कि वैलेंटाइन के दिन लड़कियों को भाना फुसला करके ले गए वैलेंटाइन के दिन और उनकी वीडियो बना के गलत वेबसाइट्स पे डाल दी खुलेआम गाइस बेहयाई है, जिससे यानी कि गाइस शादी करने से तो किसी को रोका नहीं आ सकता, प्यार करने से किसी को रोका नहीं आ सकता, प्यार करें और शादी करें आप तो हर किसी का
कोई मतलब इससे आपको रोकता नहीं है, लेकिन जो इसके नाम की जो बेहयाई हो रही है, दिस मस्ट बी स्टॉप, दिस मस्ट बी स्टॉप। एंड रिस्पेक्ट वुमेन, लव वुमेन, एंड वुमेन्स को बराबर के राइट्स दिए जाए, ना कि एंशियंट रोमन की तरह कि वुमेन्स को मारा जाए। एंशियंट रोमन की याद में जी वैलेंटाइन डे मना रहे हैं हमारे, वाह जी, मैं तो बल्कि उनसे सॉरी करना चाहूंगा, यानी कि उनका तो फैसला अच्छा था, उन्होंने शादी की थी, और जो उनके नाम पे जो कुछ हो रहा है यहाँ पर वैलेंटाइन का, सेंट वैलेंटाइन का फैसला अच्छा था, उन्होंने शादी की थी, जो उनके नाम पे आजकल हो रहा है, तो बस मैं उनसे ही वो खुद शर्मिंदा होंगे इस बात पर कि ये क्या हो रहा है। बस गाइस, हमारा मजहब भी, दीन इस्लाम भी हमें इस चीज का दर्श देता है, प्यार करें, रिस्पेक्ट करें औरतों की, हर किसी को इक्वल राइट दें। और बाकी दुनिया के तमाम मजहब इस चीज की क्या कहते हैं, हमें हक देते हैं, और तमाम मजहब यानी कि इस चीज का दर्श देते हैं कि प्यार करने का, कोई मजहब मना नहीं करता इस चीज का, लेकिन सब मजहब इस चीज के बारे में मना करते हैं जो बेहयाई हो रही है, और जो बेहयाई इसके नाम पर हो रही है। बहरहाल किसी को मना नहीं है, फ्रीडम है, जो करना चाहे वो कर सकते हैं, लेकिन उसके पीछे की रियलिटी उनको पता होनी चाहिए कि उसके पीछे रियलिटी क्या थी। ये अगर कोई क्या कहते हैं कुछ मनाना चाहते हैं, मियां बीवी मनाना चाहते हैं तो मना लें, उनको कोई खारिज नहीं है, तो मियां बीवी को अगर मनाना चाहते हैं, प्यार मोहब्बत का इकरार करना चाहते हैं दूसरे से, तो कोई हर्ज नहीं। मंगेतर हो किसी का आपका रिश्ता होने वाला, वो करना चाहते हैं तो कोई हर्ज नहीं, लेकिन उसके नाम पे जो बेहयाई हो रही है, आप क्या कहते हैं एंगेज्ड हैं, आपकी किसी मंगनी हो चुकी है, आप अगर फिर करें तो कोई इसमें हर्ज नहीं गाइस, लेकिन उसके नाम पे जो ये हो रहा है ना, इट्स टोटली मैड एंड टोटली क्या बोलते हैं बेहयाई के ऊपर डिपेंड करता है। फरवरी स्टार्ट हो गया है तो मैंने कहा ये स्टोरी आवाम तक पहुंचनी चाहिए, कि मीडिया आपको कभी नहीं बताएगा, मीडिया बताएगा कि इस्लामाबाद में क्या कहते हैं इस्लामाबाद में वैलेंटाइन डे पाबंदी लग गई, या फलाने एरिया में वैलेंटाइन डे पाबंदी लग गई, मीडिया आपको ही बताएगा, मीडिया भी तमाशा करेगा पूरे महीना देखेगा, इस तरह दो क्या कहते हैं देसी डिस्कोर्स को बुलाएगा, दो इनको बुलाएगा लगा रहेगा, वो इस मैसेज को शेयर करेगा ताकि नौजवान नस्ल तक ये मैसेज पहुंचे, और जिनको इसकी क्या कहते हैं स्टोरी के बारे में नहीं पता, उनको पता लगना चाहिए कि इसकी पीछे डार्क स्टोरी क्या थी, और यानी कि हुआ जो वाकया था वो ये था, कहते हैं शादी की थी उन्होंने तो उनके ऊपर वो हुआ था, और इस मैसेज को गाइस शेयर करें, जब तक के लिए इतना ही, अल्लाह हाफिज़।